बंटी चुहा बहुत होश्यार था वह एक जंगल में रहता था उसने अपना एक छोटा सा घर बना रखा था जंगल के पास एक घर था उसमें एक छोटा सा बच्चा रहता था उस बच्चे के पास लॉग बूट थे लेकिन वह छोटे हो गए थे उस लड़के ने वह फेंक दिये बंटी चुहा अरे ये जूते तो बहुत अच्छे हैं मैं इसमें आराम से सो सकता हूँ बंटी चुहा एक जूते को घसीट कर अपने घर के नीचे ले आता है दूसरा जूता लाने की उसकी हिम्मत नहीं थी इसलिए वह उसे ही साफ करके उसमें अच्छे से सोने का बिस्तर बना लेता है भूलों से उसे सजाता है बंटी बहुत खुश रहता था जंगल के और जानवर उसे देखने आते थे जानवर जब उसको देखते तो बंटी चुहा बहुत नकरे में अपने जूते पर चड़कर बैठ जाता था एक दिन नटखट कबूतर बंटी से मिलने आया नटखट कबूतर बंटी भाई बहुत सुन्दर घर सजाया है और इस जूते ने तो चार चांद लगा रखे हैं बंटी चुहा सुन भाई नजर मत लगा मैंने बहुत मुश्किल से इसे सजाया है तुम जैसों की नजर लगी यह खराब हो जाएगा नटखट कबूतर भाई मैं तो तुम्हें बधाई देने आया था लेकिन लगता है तुम्हारा घमन तो सात्वें आसमान पर है बंटी चुहा मुझे किसी की बधाई की जरूरत नहीं है मैं जानता हूँ तुम सब मुझसे जलते हो क्योंकि तुम बाहर सर्दी जहलते हो और मैं इस जूते में घुसकर आराम से सो जाता हूँ नटखट कबूतर बिना कुछ कहे उड़कर वापस चला जाता है अब बंटी चुहा सारे दिन घुम कर खाना खाता और रात को अपने जूते में आकर सो जाता था धीरे धीरे जंगल के सभी जानवरों से उसने बात करना बंद कर दिया था अब उसका कोई दोस्त नहीं था धीरे धीरे समय बीतने लगा एक दिन रात के समय जंगल में तेज बारिश होने लगी इस सबसे बेखबर बंटी चुहा अपने जूते में आराम से सो रहा था उसे बाहर के मौसम का पता नहीं नहीं लगा बारिश का पानी बढ़ने लगा जूते के तले में एक सुराख था जिससे पानी जूते में भरने लगा कुछ ही देर में बहुत सारा पानी जूते में भर गया तब ही बंटी चुहे की नीन खुली लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी पानी बढ़ता ही जा रहा था उसे लगा कि वह अब मर जाएगा बंटी चुहा जोर जोर से चिलाने लगा लेकिन बरिश की आवाज में किसी ने उसकी आवाज नहीं सुनी बंटी चुहे को अपनी मौत साफ नजर आ रही थी वह जोर जोर से उचलने लगा उचलते उचलते वह जूते से बाहर निकलना चाह रहा था लेकिन जूता इतना लंबा था कि वह बाहर निकल ही नहीं पा रहा था इधर दूर एक घोंसले में नटखट कबूतर अपने बच्चों के साथ बैठा था नटखट कबूतर क्यों तुम्हें तो इस जूते के सिवा किसी की जरूरत नहीं थी बंटी चुहा भईया बचालो मैं घमंड में आ गया था यह सुनकर नटखट कबूतर उसे अपनी चौँच से पकड़ कर खीचने लगा लेकिन बंटी चुहे का वजन ज्यादा था नटखट कबूतर उसका वजन उठा नहीं पा रहा था नटखट कबूतर भई रुको मैं अभी बाकी जानवरों को बुला कर लाता हूँ नटखट कबूतर जंगल में जाता है लेकिन सभी जानवर बंटी चुहे की मदद के लिए मना कर देते हैं तभी रास्ते में उसे कालू कोवा मिलता है वह उसके साथ आ जाता है दोनों मिलकर बंटी चुहे की एक-एक टांग चौँच में दबा कर उड़ जाते हैं और उसे उपर बने घर में रख देते हैं बंटी चुहा अपने किये पर बहुत पच्चताता है अगले दिन वह जूते को खीच कर उल्टा कर देता है उससे उसका पानी निकल जाता है उसके बाद वह उस जूते को घसीट कर ले जाता है और नदी में फेंक देता है यह देखकर नटखट कबूतर और कालू कोवा बहुत खुश होते हैं फिर बंटी चूहा सब जानवरों के पास जाकर सबसे माफी मांगता है